नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका विनायक मेडिसिन पॉइंट में। दोस्तों, मैं आपका अपना फार्मासिस्ट तीर्थचंद कुमार। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे कफ होने पे अपनी खांसी आती है बार बार, तो अपन को कौन सी सिरप लेनी चाहिए। तो दोस्तों, इसमें एम्ब्रोलाइट लिवो नाम से सिरप आती है। इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और लियोसेल्बुटामोल नाम से साल्ट आता है। ये कफ को बाहर निकालने में बहुत ही अच्छा योगदान होता है इसमें। दोस्तों, इसको दो दो रखन दिन में 3 बार लेना चाहिए, ताकि अपने शरीर में खांसी में अपन को आराम आ सके।